देखो, आप बात मानो या ना मानो, जब तक आप साउंड इफेक्ट नहीं लगाओगे ना, तब तक आपका वीडियो देखने में किसी को मजा ही नहीं आएगा। आपका वीडियो एंगेजिंग बनेगा ही नहीं। जरा आपका वीडियो एंगेजिंग बनेगा ही नहीं तो कोई आपका वीडियो देखेगा ही नहीं और आपका वीडियो को स्टार्टिंग में ही छोड़ के चला जाएगा। तो हमें अपना वीडियो में साउंड इफेक्ट लगाना बहुत ज्यादा जरूरी है, लेकिन हम साउंड इफेक्ट लगाने जब जाते हैं और वहां पर सही से साउंड इफेक्ट लगा ही नहीं पाते हैं, कहीं कहीं से जाके खोजना पड़ता है कौन सा साउंड इफेक्ट कहाँ लगेगा, ये समझ में नहीं आता है। देखो, मैं सच्ची बताऊं ना, साउंड इफेक्ट को लेकर तो सभी प्रॉब्लम का सॉल्व सिर्फ एक ही वीडियो में दे दूंगा, तो वीडियो पे लास्ट तक बने रहिएगा। साउंड इफेक्ट कैसे लगाना है और सभी तरह के साउंड इफेक्ट एक ही जगह पे कैसे मिलेगा और कहाँ से मिलेगा और कौन सा साउंड इफेक्ट कहाँ लगेगा, सब कुछ मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। तो है ना वीडियो इंटरेस्टिंग? भाई साहब, एक बार, सिर्फ एक बार यार, मेरे ऊपर भरोसा करके आप इस वीडियो को पूरा देख लो और आप वीडियो के लास्ट में कमेंट में लिख के जाओगे थैंक यू यार। विश्वास नहीं हो रहा है तो वीडियो को पूरा देखो। वीडियो आगे देखने से पहले एक ही आपसे रिक्वेस्ट है कि भाई आप मेरे चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, और वीडियो को एक लाइक कर दो एंड अपने अपने दोस्तों के पास शेयर कर दो यार, प्लीज यार, क्योंकि एक वीडियो बनाने में बहुत ज्यादा मेहनत लगता है मेरे भाई। तो वीडियो को ध्यान से देखना और चलिए वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। तो देखिए अब लोग क्या करना है, सबसे पहले अपना मोबाइल का फोन स्क्रीन में जाना है, वहाँ पर कैपकट का जो VPN है उसे ऑन कर लेना है, कनेक्ट कर लेना है। तो देखिए मेरे ऑलरेडी कनेक्ट है तो मैं नहीं करूँगा, तो बैग चला जाता हूँ। कैपकट आपने जाना है, उसके बाद हमें इस वीडियो को देखो, इस वीडियो का जैसे आपका पार्ट चेंज हो ना तो वहाँ पर वो इफेक्ट लगाना है और साउंड इफेक्ट लगाना है, जैसे कि आज का वीडियो इसी टॉपिक पर है। देखो मेरे यहाँ पार्ट खत्म हो रहा है, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक इफेक्ट लगाऊंगा, जैसे कि बॉडी इफेक्ट, वीडियो इफेक्ट, रुको। तो हमें चला जाना है क्या, लाइट इफेक्ट में, यहाँ पर तो हमको जो ये पहला वाला इफेक्ट है यही वाला लगाना है, यहाँ पर लगा देना है। एक सही तरह से आप यूट्यूब चैनल अपग्रेड कर सकते हो। देखिए इधर से इधर तक वीडियो इसी टॉपिक पर है। एक सही तरह से तो यहाँ पर आप लोगों को साउंड कैसे लगाना है, तो चलिए इधर क्लिक करना है। लाइट वाला इफेक्ट लगा लेते हैं, ए वाला पर है ए वाला लगा लेते हैं बस। तो देखिए हमारा अब कैसे हो जाएगा। आज का वीडियो इसी टॉपिक पर है। हाँ, तो इधर हमको लगाना है साउंड इफेक्ट क्लिक वाला। तो क्या करना है, एड वीडियो पे जाना है और साउंड पर जाना है। तो यहाँ पर सर्च कर लेना है स्विच सर्च कर लेना है। इस हम देखो, आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, जैसे कि हमको कौन सा वाला लेना है, जो कि देखते हैं, ये वाला चला के देखते हैं। हाँ देखो, कोई सा भी आपको पसंद से, तो मुझे ये वाला ठीक लगा। देखिए तो देखिए अब हो गया। इसी तरह से आप भी लगा सकते हो। वीडियो इसी टॉपिक पर है। देखिए बढ़िया हो गया ना। इसी टॉपिक पर है। तो फिर से जो पार्ट खत्म होगा, तो हमारा पार्ट इधर खत्म हो रहा है, फिर से यहाँ पर कर देना है, उसके बाद इधर क्लिक कर लेना है और लाइट इफेक्ट हो जाना है, फिर से एक नंबर वाला सकते हो। चलो देखिए सकते हो। तो इसको इसके कॉपी कर लेना है।
अच्छे से तरीके और एडजस्ट कर लेना है। तो फिर से देखते हैं। आज का वीडियो इसी टॉपिक पर है। इसे एक सही तरह से आप यूट्यूब चैनल क्रिएट कर सकते हो। तो चलो उतना टाइम। तो देखिए हो गया, ऐसे ही करके आप लोग सेव भी कर सकते हो। मुझे सेव नहीं करना है तो मैं बैक चला जाता हूँ। ऐसे ही अभी आपका वीडियो में साउंड इफेक्ट लगा सकते हो। तो आज का वीडियो इसी टॉपिक पर था। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।